वेलकम स्टूडेंट्स। जो लोग एसएससी सीएचएसएल की टाइपिंग कर रहे हैं, ये वीडियो उन लोगों के लिए विशेषकर हमने तैयार कर रहे हैं। टाइपिंग टेस्ट क्या है और किस तरीके से होना है उसमें, वो सारी बातों को हम लोग यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे और सारी चीज़ों को बताएंगे कि उसमें यहाँ पे क्या क्या चीज़ें अलाउ, क्या क्या चीज़ें अलाउ नहीं है और किस पैटर्न पे कैसे होगा, वो पूरा हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे। डेमो टाइपिंग होगा या नहीं होगा, किस प्रकार से होगा, बैक स्पेस अलाउ है या नहीं अलाउ है, आपको इंग्लिश में देना है या हमें हिंदी में देना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में बताएंगे आपको। टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई केवल ओनली है या नहीं है, कि हम केवल बस क्वालिफाई कर लेंगे तो हो जाएंगे या हमें उससे कुछ ज्यादा करना पड़ेगा। तो ये सारे क्वेश्चन के जवाब देखने के लिए आप लोग इस वीडियो को देखिए अंत तक, ताकि आपको पूरी चीज समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं आरआईटी चैनल। आप लोग इस चैनल पे इसी तरह की बहुत सारी जानकारियां मिलनी रहेगी, इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि इस वीडियो में लोग क्या क्या सीखने वाले हैं। तो ये ढेर सारे पॉइंट्स जो हम लोग सीखेंगे। अब यहाँ पे हम लोग पहला पॉइंट लेते हैं। तो यहाँ पे पहला पॉइंट यह है कि बिफोर द रियल एनालिसिस टाइपिंग टेस्ट कैंडिडेट विल बी आस्क्ड टू टेक अ डेमो टेस्ट। यानी कि रियल टाइपिंग टेस्ट देने से पहले आपको डेमो टेस्ट दे के लिए आप अपने कह सकते हैं। यानी कि आप वहां पे कह सकते हैं कि हम डेमो टेस्ट देना चाहते हैं। अगर आप नहीं देना चाहते तो ना दीजिए, लेकिन अगर आप चाहें तो कह सकते हैं और आपको टाइपिंग टेस्ट डेमो के लिए मिलेगा। श्योरली appropriate step taken by the authority to keep the operator away from the हेजिटेशन एंड रिपीटिंग मिस्टेक। आप डेमो टाइपिंग टेस्ट करके एक प्रकार से अपना जो हेजिटेशन है उसको आप दूर कर सकते हैं। कोई भी आपको स्पेशल कैरेक्टर टाइपिंग टेस्ट में नहीं मिलेगा, केवल बेसिक कैरेक्टर्स होंगे जो आपको टाइपिंग में देना होगा। ये आप लोग ध्यान रखिए, यहाँ पे पॉइंट्स है। नेक्स्ट पॉइंट बात करेंगे। आफ्टर कंप्लीशन ऑफ टाइपिंग टेस्ट देने के बाद में कैंडिडेट आर बीइंग आस्क्ड टू राइट ऑल कैरेक्टर इन देयर ओन हैंड राइटिंग ऑन A4 साइज पेपर शीट। क्या आप टाइपिंग टेस्ट जैसे टाइपिंग टेस्ट आप दे रहे हैं और अगर आपने टाइपिंग पहले ही दे दिया है तो आप क्या चाहते हैं कि वो सारी चीज लिख लें सबमिट करने से पहले। तो ये इन्विगेटर के ऊपर हो सकता है वो आपको दे दी या तो ना दे, जो वहां पे है। इफ कैंडिडेट कंप्लीट द टाइपिंग टेस्ट बिफोर गिवन टाइम दे कैन मेक करेक्ट। हाँ, वो करेक्शन कर सकता है। अगर उसने पहले टाइपिंग टेस्ट कर लिया है या टाइमिंग से बिफोर कर लिया तो उसको करेक्शन करना चाहे तो वो कर सकता है। तो आपको ये चीज अलाउ रहेगी एग्जाम में। नेक्स्ट पॉइंट पे हम बात करेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट हमारा यहाँ पे है कि बैक स्पेस आर अलाउड ड्यूरिंग टाइपिंग टेस्ट। यस, बैक स्पेस आपको अलाउड है टाइपिंग टेस्ट के दौरान, कोई दिक्कत नहीं। आप आसानी से टाइपिंग टेस्ट में बैक स्पेस को दे सकते हैं। कैंडिडेट शुड नॉट एक्सीड द एरर। कैंडिडेट को जो भी आप टाइपिंग करने जा रहे हैं तो उन्हें मैक्सिमम एरर लिमिट दी गई होगी। आप उससे ज्यादा अगर करेंगे तो आपके मार्क्स काट लिए जाएंगे। परसेंटेज ऑफ एरर लिमिट फॉर 5 to 7% का है, तो आप लोग इससे ज्यादा गलती नहीं करेंगे। यू विल गेट पैसेज 2 मिनट बिफोर स्टार्ट। आप चाहें तो 2 मिनट आप स्किल टेस्ट दे सकते हैं। स्किल टेस्ट आपका होगा या डेमो टेस्ट के नाम से होगा 2 मिनट के लिए, तो आप वहां पे ट्राई कर सकते हैं। इसको हम कहते हैं ट्राई या डेमो टेस्ट या स्किल टेस्ट। देयर विल बी टोटल 3 पैराग्राफ इन द टाइपिंग टेस्ट। आपको 3 पैराग्राफ मिलेंगे टाइपिंग टेस्ट करने के लिए। आप उन्हें कंप्लीटली टाइपिंग करना है। आफ्टर यू चेंज पैराग्राफ यू मस्ट यूज टैब फॉर 3 स्पेस इंस्टेड ऑफ 3 वाइट स्पेस। तो देखिए, आप लोग जब टाइपिंग कर रहे होंगे तो टैब का प्रयोग करिएगा। टैब का मतलब ये होता है कि जो आगे से, जैसे पैराग्राफ स्टार्ट हो रहा है यहां से स्टार्ट हो रहा है, अब अगला लाइन जो आएगी वो यहाँ से आएगी, तो आप लोग को ये वाला हिस्सा यहाँ पे जो इधर का इतना व्हाइट स्पेस है इसको टाइप से देना है। व्हाइट स्पेस यानी स्पेस बार से नहीं देना। यहाँ पे आप जो स्पेस देते हैं यहाँ की इतनी हिस्से की,
वो आप लोगों को टैब यूज करना है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिए आप लोग जो है टैब का प्रयोग करना है। कीबोर्ड की दैट दे प्रोवाइड हैव सॉफ्ट की इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम। जैसे मान लीजिए कि कई बार स्टूडेंट होता है कि वहां कीबोर्ड कैसा मिलेगा, अगर वहां पे कोई दिक्कत हो रही है तो आपको दूसरा कीबोर्ड मिल जाएगा दोस्तों, इसकी कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। आप वहां पे अगर ऐसा कोई दिक्कत आपको लग रहा है तो आप वहां पे जो भी इन्वेस्टर होगा उससे आप क्या करेंगे, कीबोर्ड मांगेंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, you must carry mark sheet and passing certificate of 10th and 12th class with xerox copy and 2 passport size photo। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स होना जरूरी है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप लोग इसे लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए।